माँ खोस फहीम क्यों हो गई? कहीं पे निशाना मैगी खेने आए मन में तय अगर रात यू ना पाँच तो सुबह नहीं हो रही है मगर लड़का प्रॉब्लम कर भी काम कहाँ गया यार? लीजिए जनाब, टेस्ट कीजिए, पिता करे टेस्ट ठीक है ना। आफ्टर 2000 ईयर्स अभी भी तैयार नहीं हो रहा है तो हम शिफ्ट करने वाले हैं अब सुएद स्टेडियम में। अब सुएद भाई का ब्रेन टेस्ट होगा। सुन में नक्शा 500 का चूना इसने लगाया अनविन सामान आता जा सॉरी सुन कर लाइट हा ये तान से फहीम अजून वक्त वन अस मा चूज काम हो गया। अभी हम काम एक करेंगे, जो भी सामान बाहर रहा है ना इसको गाड़ी में रखेंगे। तुलजिगर, स्विफ्ट डिजायर की यही एक खूबी है, इसमें बंदे दो भी सो सकते हैं। खुदा है इस बच्ची पूछ ये ज्यादा हुआ ना तो क्या ऐसा बोरी न फोक है अनयूर जी हो गया फिर से तैयार बोन फायर। अभी इसमें टाइम निकलेगा 1 घंटे तक, तब तक हम सोएंगे भी। चलो, ये है अल्टीमेट प्लेजर। एक तरफ से बोन फायर जल रहा है और हम यहाँ पे टेंट में सोए हुए हैं। तो जी अभी टाइम आया है 9:55। अभी हम करेंगे कुछ देर एक दूसरे के साथ बातचीत, देन सोएंगे। आपसे हम सुबह मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए गुड नाइट। गुड नाइट। अभी जी टाइम आया है लगभग 1 बजे और ना मसला ये है कि हमें लग रहा है कि बाहर से कुछ है। अंदर ना यार, किसी बना हो डर लगाओ, डर लग रहा है अभी सच में। माउंटेन ड्यू डर के आगे जीत है। तो हम इसमें से ना ब्यूटेन निकालेंगे। माँ खोस फहीम क्यों हो गई? मैं श्राक कर बह सुद कबाब सेफ जाए ना डायलॉग टेंशन रात मैं थार तार वन तू जी वेलकम। अगले दिन आपका स्वागत है। एक्चुअली में क्या काम हो गया, ये जो फ़ोन है ना इसमें ना मॉइस्चर हो गया था तो ये चार्ज भी नहीं हो रहा था। तो फॉर्चुनेटली अभी थोड़ा सा चार्ज हो गया। हम यही 9 बजे तक ना नींद से उठे और अभी टाइम आया होगा 10। तो पहले हम बनाएंगे ब्रेकफास्ट में पनीर और मैगी। वहाँ पे वो बना रहे हैं फ़हीम और ना सुवैद। ये जो हमने लकड़ी जलाई थी ना 1-2 घंटे में ही बुझ जाएगी, पर देखिए आप अभी भी जल रही है। फ़हीम कितना टाइम लगेगा इसमें? हाँ लग रहा है। पनीर प्लस मैगी, आज नया कॉम्बिनेशन हम चेक करेंगे। हाँ? कॉम्बिनेशन कभी चेक नहीं किया है। तथा कि मजा है वाला कुछ यी अत मज कम त्रा खंड गस कम गुत ये पे त्रो पे घर यह मैगी खेने आए। इरशाद फरमाइए।
लीजिए जनाब जो मोन हिस्सा एमसी त्रो खेनस खेन कह मैं त्रा हिस्स पान हो जा तैयार भाई चेरी सिन प्रेम ये जुल्म क्यों मेरे साथ क्या जुल्म करे वुचान चुक ना चेना हुत पे निंद्र ये ना 4 बजे सुबह ना 4 बजे ही नींद उठ गया ये ट्राई कर रहा था कि हम भी उठे मैं को मैं वारिया लटन उसी करा 3 बजे तुम चाहवा 3:30 4 बजे वापस यो तुम चाहवा मैं सुबह मगर बोल काफी ना एक क्लास बनी एक क्लास ओह काफी बने वही ये सुबह काफी किस बने मस पोल में बखोदा छ असल बने मस आइए जनाब ये मच जाए जबरदस्त रटमस पूर वूर सोरी अवेलेबल इट इज टाइम फॉर क्रिकेट अभी हम काम करेंगे ये सारा सामान हम रखेंगे कहाँ पे गाड़ी में 5 मिनट लगता है पत्थर हाँ पत्थर है वहां से आप देख सकते हो वहां पे रहा ग्राउंड वेट ये रहा तो जी यहाँ पे बैट लगा सुवेद भाई बोल रहे हैं कि वहां से ग्राउंड नहीं है हाँ मैं उन्हीं फारा अभी जहाँ पे ये लोग खेल रहे हैं ना ये सीधे हैं जन्नत में खेलना कश्मीर में हर एक ग्राउंड है ना अगर मेंटेन करेंगे अच्छे से तो ना इंटरनेशनल लेवल का बनेगा आप देख सकते हो जरा जूम करो वहां से रहा वो पवेलियन सीधे ना जन्नत में खेल रहे हैं ये शेब अख्तर पवेलियन से दौड़ते हुए वहां जुगड़ साहस है अभी ना भाई लोगों से हमने बोला हम भी प्रैक्टिस करेंगे तो इन्होंने बोला क्यों नहीं थैंक यू ऐसी बॉल नहीं करनी नहीं करना बस ये कहीं पे निशाना शाबाश ये देखो चिकन पैर से नहीं यो द फेवरेट शॉट 11वें नंबर पे भी इसको भी नहीं छोड़ते थे फहीम भाई ये मिस अच्छा ना मजा आया जबरदस्त बढ़िया मजा आया अल्हम्दुलिल्लाह एंजॉयड अ लॉट अच्छा क्यों 2-3 घंटन में बसान क्रिकेट हाँ बराबर अशोर गम जान दूर वहां पे हमें जाना इससे भी आगे हो भाई साहब थक गए यार आफ्टर 2000 years we reached our destination सर एक गिनना सा जबरदस्त मस क्या है इसमें डिवाइड यहाँ से जाए फिक्स मन में तय अगर रात यू ना पास तो सुबह नहीं और ये मगर लड़का ट्रैकिंग शायद ना और कोना हेर में जंगलस को ट्रैकिंग लड़का आके सो तमिस छो तय कायम दो दियो सुबह तम से क्या मर्जी होता है गाइड से जरूरी में होते ये पाया अद कि मैं बूझ तम दो पत क्या टांग मार गया बाबा ऋषि पे ते सास ना खुश बस जन सास मोहब्बत के सफर में सहारा है
पैकअप पैकअप, चलिए जी। बे क्या अत मज बे तकी बेकिस ना स्लीपिंग बैग वो 1 2 3 अगर मैं कभी अकेले में गया ना कैंपिंग करने, ना तो मैं टेंट लगा सकता हूँ और ना मुझे पता है कि इसको ना फिर वापस कैसे इसको पैक करना है। मुश्किल काम है। अभी भी इसमें ना धुआं उठ रहा है। सी जी, निकलते हैं यहाँ से, देखते हैं आगे अगर कहीं पे अच्छी जगह होगी ना तो वहां पे रुकेंगे। गए जबरदस्त ट्रिक। जगह बहुत ही मस्त है। डू कम पर कैंपिंग के लिए। कैंपिंग बेस्ट रहती है ना, दिन में वो उसमें उतना फील नहीं आता है। दैट इज नथिंग, पर कैंपिंग में अलग ही एक हम ना इस पॉइंट पे रुके जो कि गगल डोर से थोड़ी ही दूरी पे है। तो यहाँ से हमें ये नज़ारे दिखे, अल्लाह ताला की कुदरत। कुछ लोग ना वहाँ पे जाते होंगे ट्रैकिंग के लिए, या वहाँ से भी मैं भी ऊपर भी गाँव हो। ये वाली भी जगह बढ़िया है कैंपिंग के लिए, क्योंकि ना इधर से भी उधर से भी पानी का शोर है, तो इसमें ज़्यादा ही मज़ा आता है जब पानी का शोर हो। रात ना वो हाँ स्विच इज ऑफ मिसिंग यार, मैं क्या निंद्रा आ रहा था। दिल का अरमान बना है तू, मेरी पहचान बना है तू, रूबल भी तू समा गया। जा भी तेरी दिल भी तेरा, तुझसे है